दोस्तों एक होंडा की साइन सीबी साइन 125 सीसी की गाड़ी है। इसमें हम लोग जेन्युइन देखते हैं कि जो होंडा की जेन्युइन पार्ट होता है चेन किट इसमें डालना था। इसमें ओरिजिनल पार्ट में चेन लॉक नहीं आता है, तो बहुत से मैकेनिक क्या करते हैं कि चेन को डालने के लिए पूरा सस्पेंसन ही बाहर निकालते हैं। तो हम लोग सस्पेंसन ना निकाल के एक अलग तरीके से चेन को फिटिंग करेंगे। आप देख सकते हैं वीडियो में क्लियरली कि चेन हमने पास किया है। पहले हमने सोकर को खोला, फिर लेडीज़ फुटरेस को खोला, फिर पिलियन फुटरेस को खोला। ऊपर का जो 12 नंबर का नट होता है पिलियन फुटरेस उसको खोला, और लेडीज़ फुटरेस जो पिलियन और लेडीज़ फुटरेस के बीच में जो 12 नंबर का नट होता है मैंने उसको भी खोल दिया। उसके बाद चेन जो आराम से पास हो गया। अभी पास होने के बाद अभी आगे का स्पॉकेट डालेंगे और फिर लगा देंगे। ये मेथड जो है हमको सबसे आसान लगता है। इसमें ज़्यादा कुछ खोलना नहीं पड़ता और समय का भी बचत होता है। लगा, फिर चक्का डालो। अबे इसको लगा, चेनवा लगा, उसके बाद लगाए गन पे। लॉक है ये नहीं है तो फिर